نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين صدق الله مولانا العظيم میرے محترم بھائیو دوستو اور بزرگو حق تعالی شانہ نے ہمیں مسلمان بنایا ہے اور مسلمان کا مطلب یہ ہے کہ زندگی گزارنے کے ہر شعبے میں ہر طریق میں ہر لائن میں اللہ اور اس کے رسول کی شریعت کا اتباع کرے لیکن غور و فکر کے بعد دنیا کے احوال کو دیکھنے کے بعد چند چیزیں ایسی سمجھ میں آتی ہیں کہ جن اسباب کی وجہ سے مسلمان آئے دن اسلام سے دور ہوتا چلا جا رہا ہے۔ بظاہر دین کو سیکھنے سکھانے کے مواقع بہت زیادہ ہے، مکاتب قرآنیہ، مدارس دینیہ، درس قرآن، درس حدیث، نماز کے بعد تعلیم، اور اسی طریقے سے دعوت و تبلیغ کا سلسلہ، اس کی محنتیں، جماعت میں نکلنا، اجتماعات کا ہونا، خانقاہوں کا وجود، بہت ساری لائنوں سے یہ محنتیں ہو رہی ہیں کہ مسلمان اسلام سے قریب ہو، دین سے قریب ہو، اور اتنا قریب ہو اتنا قریب ہو کہ ہر کام میں پہلے وہ یہ معلوم کر لے کہ ہماری شریعت کیا کہتی ہے، ہمارا دین کیا کہتا ہے، اور اس کے بعد اس کے مطابق وہ عمل کرے۔ لیکن دیکھا یہ جاتا ہے کہ اتنی ساری محنتوں کے باوجود ہماری طبیعتیں، ہماری سوچ، ہماری سمجھ آئے دن دین سے دور ہوتی جا رہی ہے۔ اس کے تین اسباب سمجھ میں آتے ہیں۔ سب سے پہلا سبب یہ ہے کہ دین کی کچھ معلومات ہے، وہ بھی فضائل کے اعتبار سے، مسائل والا جو دین ہونا چاہیے اس سے ہم کوسوں دور ہیں۔ چاہے انٹرنیٹ کا چلانے کا نظم ہو، چاہے موبائل فون کے استعمال کی عادت ہو، چاہے اور کوئی طریقہ ہو، آدمی فضائل کا علم بہت زیادہ حاصل کر لیتا ہے۔ یہ کریں گے یہ ثواب، یہ کریں گے یہ ثواب، یہ کریں گے یہ ثواب، یہ وظیفہ پڑھیں گے یہ پریشانی دور ہوگی، یہ ہوگا، یہ بہت ساری چیزیں۔ اس اعتبار سے آدمی معلومات فضائل کے بارے میں بہت حاصل کرتا ہے، لیکن جہاں تک مسائل کا علم ہے، دین کی واقفیت کا علم ہے، امت اس سے آج بہت ناواقف اور بہت دور ہے۔ حالانکہ ایک وہ علم جس سے آدمی فرائض ادا کر سکے، عقائد کا علم، ایک مسلمان کے لیے عقیدے کو جاننا ضروری ہے، اللہ کے باب میں، اللہ کے رسول کے باب میں، آخرت کے دن کے باب میں، قیامت کے باب میں، اللہ کے فرشتہ اور اللہ کے کتابوں کے باب میں ہماری کیا عقیدے ہونے چاہیے، ہماری کیا مانیتائیں ہونی چاہیے۔ آج مسلمان اس ضروری علم سے بھی دور ہے۔ مسائل کا وہ علم جس کو رات دن کی ضرورت ہے، حلال حرام کا علم، پاکی ناپاکی کا علم، جائز اور ناجائز کا علم، ہمارا بہت بڑا طبقہ بہت دور ہے اسے، اور اس بنیادی علوم سے دور ہونے کی وجہ سے زندگی کے ہر شعبے میں اسلام سے وہ دور ہے۔ جس کی سمجھ میں جو آتا ہے، جس کو جو کرنا ہے، جس کا دنیاوی اعتبار سے جو فائدہ نظر آتا ہے، وہ اس کو بے دھڑک کرتا ہے، اسے کوئی پڑی نہیں ہے کہ اس سے اللہ ناراض ہوتے ہیں، اللہ راضی ہوتے ہیں، اللہ کا حکم ٹوٹتا ہے، اللہ کے حکم پر عمل ہوتا ہے، میری آخرت بنتی ہے، میری آخرت برباد ہوتی ہے، میری قبر سنورتی ہے، میری قبر برباد ہوتی ہے، اسے کوئی لینا دینا نہیں۔
जिस काम को वो करना चाहे बेतकल्लुफ कर लेता है। बुनियाद ये हैं कि उस काम से मुतालिक जो शरीयत का इल्म होना चाहिए उसके पास वो इल्म नहीं है। सबसे बड़ी वजह आज मुसलमान जो दीन से दूर हो रहा है कि जितना ज़रूरी इल्म जिस लाइन का उसके पास होना चाहिए उसके पास नहीं है। दूसरा सबब यह है कि इल्म न होने के साथ साथ इल्म के तलब करने का शौक भी नहीं है, इल्म के तलब करने का जज्बा भी नहीं है, दीन के मसाइल को जानने वाले से पूछने का भी जज्बा नहीं है। हम माशाल्लाह मुसलमान घराने में पैदा हुए, कोई नौजवान 10 साल से 20 साल से 40 साल से 50 साल से इबादत करता है, नमाज पढ़ता है, रोज़ा रखता है, ज़कात अदा करता है, हज जिन पर फ़र्ज हैं वो हज अदा करते हैं, जो तिजारत की लाइन में पड़े हैं वो तिजारत करते हैं, जो मुलाजमत और नौकरियात की लाइन में पड़े हैं वो नौकरियात का इल्म करते हैं, जो शेयर बाजार में इंटरेस्ट रखते हैं वो शेयर बाजार का काम करते हैं, दुनिया के कमाने के इस वक्त जितने नक्शे हैं, जिसको जो हाथ आता है, जिसकी जिसके अंदर महारत है वो इसके एतबार से दुनिया कमाता है। लेकिन सही बात यह है, अगर कुछ ठंडे दिल से सोचा जाए, हम नमाज पढ़ते हैं, नमाज के लिए हम वुज़ू करते हैं, गुसल करते हैं, हमें और वुज़ू और गुसल का भी सही तरीक़ा मालूम नहीं है। बहुत सारे हमारे भाई वुज़ू भी हमारा सही नहीं होता, नमाज गुसल भी हमारा सही नहीं होता, पाकी नापाकी के मोटे मोटे मसाइल से भी हम नावाकिफ हैं। नमाज पढ़ रहे हैं 10 साल से, और नमाज में भी बेशतर हमारे ऐसे काम होते हैं कि हमारी नमाज फासिद हो जाती है, हमारी नमाज टूट जाती है, लेकिन हमें इसका एहसास नहीं कि हमारी नमाज सही है या नहीं। क्यों? इल्म नहीं है, और इल्म न होने के साथ इस इल्म को हासिल करने का शौक और फिक्र भी नहीं है। बहुत सारे भाई रोज़ा रखते हैं, रोज़ा में बहुत सारी चीज़ों से बचना ज़रूरी है, हमें मालूम नहीं, हम नहीं बचते हैं। ज़कात अदा करते हैं, ज़कात कब वाजिब हो, कब फ़र्द होती है, कितनी फ़र्द होती है, किस माल पर फ़र्द होती है, हम में से बेचारे बाल भाई तो हैं ज़कात अदा ही नहीं करते, बाल ज़कात अदा करते हैं अंदाजे से थोड़ी दे देते हैं। अहले इल्म से मालूम करना, ज़कात की मकदार को मुतय्यन करना, ज़कात के मसारिफ में देना, बहुत सारों को इल्म नहीं है। ज़कात है, सदक़ात है, सदक़तुल फ़ित्र है, जिसे चाहे हम दे देते हैं, किनको देना है ये भी हमें इल्म होना चाहिए, कितना देना है ये भी इल्म होना चाहिए, कितनी मकदार में ज़कात निकालनी है ये भी इल्म होना चाहिए, कितने माल पर कौन से माल पर ज़कात आती है ये भी इल्म होना चाहिए, हमें नहीं इल्म। हमारे बहुत सारे भाई हज के लिए जाते हैं, वहाँ भी यही हाल होता है, बेचारे ज़िंदगी भर की कमाई और मेहनत के बाद पैसा जमा करते हैं और हज के लिए जाते हैं, फ़राइज़ का इल्म नहीं होता, वाजिबात का इल्म नहीं होता। तो दीन से दूरी का बुनियादी सबब इल्म दीन का नहीं होना है, ख़ास करके फ़ज़ाइल के मुकाबले में मसाइल का इल्म, आज उम्मत इससे बहुत दूर है। और मुसीबत ये है कि कुछ न जानने के बावजूद हमारा ख्याल ये है कि हम सब कुछ जानते हैं, ये जो जहालत नहीं जाती है हमारे अंदर से, इसकी बुनियादी वजह ये है कि हम कुछ नहीं जानते हैं, लेकिन हम समझते हैं हम सब कुछ जानते हैं। बाद मर्तबा अगर मौलाना से, मुफ्ती साहब से कोई मसला पूछ लिया और उन्होंने बतला दिया तो कि हमारी भी सोच ये हुई थी, हमने भी खबर होती पर पूछ ही ली थी, कुछ नहीं जानते हैं, जहालत ही जहालत है, लेकिन जहालत के बावजूद जहालत का एहसास नहीं, हमारा एहसास हम सब कुछ जानते हैं। तो एक तो ये जहालत जिसने हमें दीन से बहुत दूर कर दिया है, और रोज़ाना दीन से दूर हो रहे हैं जहालत की बुनियाद पर, और दूसरी बात जहालत का एहसास न होने की वजह से उस सिलसिले का, उस लाइन का जो इल्म हमें हासिल करना चाहिए उसकी फिक्र नहीं है। एक मुसलमान 10 साल से नमाज पढ़ता है, बेचारे को सजदे का तरीक़ा मालूम नहीं, रुकू का तरीक़ा मालूम नहीं, नमाज के फ़राइज़ मालूम नहीं, वो अपनी नमाज पर मुतमईन है, शौक़ नहीं, फ़िक्र नहीं कि मेरी नमाज दुरुस्त है या नहीं,
तो ये दूसरी मुसीबत कि न मालूम होने के बावजूद उसके हासिल करने की फिक्र नहीं है, उसके हासिल करने का शौक और जज्बा नहीं है। ये भी क्यों? इसलिए कि वो जानता है मैं सब कुछ जानता हूँ, कौन सी चीज़ें मुझे मालूम नहीं है। आदमी बीमारी को बीमारी समझे तो वो इलाज की तरफ मुतवज्जे होगा, लेकिन अगर बीमारी को सेहत और तंदुरुस्ती समझे, कोई आदमी बिल्कुल दुबला पतला था और थोड़ी उसकी सेहत अच्छी हुई, थोड़ी उसकी तंदुरुस्ती बदायर अच्छी हुई, हालांकि वो तंदुरुस्ती नहीं थी, वो फुलावा था, इसको क्या धोखा लगा कि ये मेरी सेहत है, बॉडी अच्छी हो रही है, तंदुरुस्ती बढ़ रही है। तो जो आदमी दुबला पतला था, कमज़ोर था, बीमार था, जब उसको फुलावा होने लगा, उस फुलावे बीमारी को वो ये समझता है कि ये फुलावा और बीमारी नहीं, ये तो सेहत और तंदुरुस्ती है, आदमी कब इसका इलाज कराएगा? आदमी इलाज उस वक्त कराएगा जब बीमारी के बीमारी होने का एहसास हो। हमें अपनी जहालत का एहसास नहीं, और हर एक ये ख्याल में है कि मैं जानता हूँ और सिर्फ दीन के बारे में है। बाकी दुनियावी हर मामले में बहुत सारी मालूमात होने के बावजूद भी उसके माहिर को पूछे बगैर एक काम नहीं करता। डॉक्टरियत का इल्म हो, इंजीनियर का मामला हो, लॉयर का मामला हो, और कोई सरकारी महकमे का मामला हो, और कोई तामीर का मामला हो, बगैर पूछे कभी नहीं करेगा। बहुत सारी चीज़ वो जानता है फिर भी, लेकिन दीन के सिलसिले में हमारा मामला ये है कि कुछ न जानने के बावजूद भी हमें एहसास से सब कुछ जानता है, लिहाजा फुलावे को बीमारी को सेहत समझा, वो इससे गाफिल हो गया। अब आप बताइए, ये फुलावा बढ़ेगा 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 तो बढ़ने के बाद उसकी बॉडी को महफूज कर देगा या बर्बाद कर देगा? जाहिरी चीज़ है, जिस बीमारी को उसने तंदुरुस्ती समझा है, ये तंदुरुस्ती उसको बर्बाद कर देगी, उसकी बॉडी को और जिस्म को हलाक कर देगी, क्योंकि है बीमारी और वो समझ रहा है तंदुरुस्ती। हमारा हाल भी यही है, इल्म नहीं है और इल्म के हासिल करने का जर्रा बराबर शौक और शौक भी नहीं है। आप देखिए, हमारी मस्जिदों में तालीम होती है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से अगर एक मस्जिद में 30 मुसल्ली नमाज के लिए आ गए तो 30 में से तालीम में बैठने वाले 10, हालांकि वहाँ भी फ़ज़ाइल का इल्म है, मसाइल का इल्म नहीं, फ़ज़ाइल का इल्म है। फ़ज़ाइल के इल्म को हासिल करने के लिए भी हमारा हाल ये है कि 30 में से 10 आदमी बेचारे तालीम में शरीक। और हाल क्या है, इतना मुबारक महीना, इतने मुबारक अय्याम, इतनी मुबारक घड़ियाँ, हमारी मस्जिदें खाली हैं। क्यों खाली है? हमारे पास इल्म नहीं है, इल्म को हासिल करने की फिक्र नहीं है। टूटा फूटा अमल है, थोड़ा सा अमल है, इस टूटे फूटे थोड़े अमल पर हम मुतमईन हैं, माशाल्लाह हम दीनदार हैं। नमाज तो हम पढ़ लेते हैं ना, बहुत बहुत तो तकबीर उड़ा जाती है, एक रकात जाती है, दो रकात जाती है, सलाम तो भी नहीं जाता है। हम इस पर मुतमईन हैं, हम नमाजी हैं, जा रहे हैं पीछे। एक आदमी अगर एक साल से नमाज पढ़ रहा है तो शुरू में जब वो नमाज शुरू करता है तो उसका हाल ये हो सकता है कि कभी उसको कायदे अखीरा मिल गया, कभी कायदे अखीरा छूट गया, नमाज अकेले पढ़ ली। लेकिन वो पाबंदी कर रहा है रोज़ाना, तो फिर एक वक्त ये आएगा कि उसका कायदे अखीरा कभी नहीं छूटेगा, कायदे अखीरा तो ज़रूर मिल जाएगा। अब वो पाबंदी करता है, आगे बढ़ रहा है, तो फिर ये होगा कि आखिरी रकात जो जाती थी वो आखिरी रकात तो ज़रूर मिलेगी, रोज़ाना पढ़ता है ना, फिर वो आगे बढ़ेगा। देखो, आदमी हर काम में, काम के शुरू करते हुए जिस काम को जो शुरू किया है वहाँ पर ठहरना नहीं चाहता, आगे बढ़ना चाहता है। दुकानदार क्या चाहता है, मेरी दुकान में आज पहला दिन है, मुझे 50 रुपये का नफ़ा मिला, आइंदा कल 60 मिलना चाहिए। वो ऐसा नहीं करता, सुबह दुकान खुली 50 रुपये का नफ़ा मिल गया, कहा दुकान बंद कर दो, 50 रुपये का नफ़ा हो गया। कोई करता है? नहीं करता है। वो क्या करता है, नहीं 50 मिले हैं 60 मिलना चाहिए, 60 मिले हैं कल 70 मिलना चाहिए, 70 मिले हैं 100 मिलने चाहिए, 100 मिले हैं 200 मिलने चाहिए। बल्कि वो क्या अहतमाम करता है, मिसाल के तौर पर रोज़ाना 9 बजे दुकान खोलता था और ये चाहता था कि 9 से लेकर शाम को 5 बजे तक मैं बैठता हूँ तो मुझे 100 रुपये का नफ़ा मिलता है।
अब वो चाहता है कि अगर 9 के बजाय 9.25 को आ जाऊँ तो मुझे 100 के बजाय 200 का फ़ायदा होगा, तो दुकान को और जल्दी खोलता है, या तो इधर वक्त बढ़ाता है या उधर वक्त बढ़ाता है, 5 बजे के बजाय 5:30 तक। क्यों? वो देख रहा है नफ़ा बढ़ रहा है और चाहता भी है कि जिस दुकान को मैंने शुरू किए उसमें नफ़ा मिलता रहे और नफ़ा बढ़ता रहे, आदमी आगे बढ़ता है। तो दुकान में पहले 6 घंटे देता था, अब 7 घंटे देता है, 8 घंटे देता है, 10 घंटे, वो बढ़ोतरी चाहता है। मेरे मुसलमान भाइयों, हमने जो नमाज़ शुरू की तो हमारा कायदे अखीरा भी जाने लगा, लेकिन थोड़े दिन की पाबंदी के बाद कायदे अखीरा फौत नहीं होता है, इसके बाद मोमिन आगे बढ़ता है। किस तरह बढ़ना चाहिए कि भाई अब मेरी आखिरी रकात तो नहीं जानी चाहिए, इसके बाद आगे बढ़ता है कि मेरी दोनों रकात नहीं जानी चाहिए, इसके बाद आगे बढ़ता है कि अब मेरी तकबीर ओला नहीं छूटनी चाहिए। देखो बढ़ना चाहिए ना। हमारा हाल क्या है, टूटे फूटे आमाल पर कभी पहली रकात मिल गई, कभी तकबीर उला मिल गई, कभी आखिरी रकात मिल गई, कभी कायदे अखीरा मिल गया, हम इस आमल पर इतने मुतमईन हैं अपने से, माशाल्लाह 5 वक्त के पाबंदे सोमो सलात है। ये जो टूटे फूटे अमल पर आगे बढ़ने के बजाय उसी मकदार पर हमने कनात कर ली, उसी मकदार पर हमने इत्मीनान जाहिर कर लिया, इसका हाल ये हुआ कि जब तकबीर तहरीमा होती हैं, मुअज्जिन साहब तकबीर कहते हैं, बड़ी बड़ी मस्जिदें हैं, महल्ले बेचारे मुसलमान भाइयों से भरे हुए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह नमाजी की तादाद भी अच्छी है, जब इमाम साहब सलाम फेरते हैं तो 50-50-60 सब मुसल्ली है, लेकिन तकदीर ओला के वक्त 2 मुसल्ली इमाम के इस तरफ, 2 मुसल्ली इस तरफ। मैं आपसे बताना चाहता हूं, हम दीन में बढ़ रहे हैं या दीन में पीछे जा रहे हैं? हर शख्स पीछे जा रहा है और अपनी इस पाबंदी को समझ रहा है, माशाल्लाह मैं मुतमईन हूं। दुनिया के बारे में आगे बढ़ने का शौक और दीन के बारे में इस पर इक्तिफा, बहुत बुरी चीज है। तो मेरे भाई दूसरी चीज ये कि इल्म न होने के बाद उसके हासिल करने की जो फिक्र होनी चाहिए, जो शौक होना चाहिए, वो हमें नहीं है। नमाज वाला सही इल्म नहीं है, हमारी नमाज दुरुस्त नहीं होगी। रोज़े वाला सही इल्म नहीं है, हमारा रोज़ा सही नहीं होगा। मिसाल के तौर पर कुर्बानी के अय्याम आ रहे हैं, कुर्बानी के बारे में सही इल्म हमें नहीं होगा, हमारी कुर्बानी सही नहीं होगी। ज़कात के मुतालिक सही इल्म हमारे पास नहीं है, हमारी ज़कात अदा नहीं होगी। कोई भी फन ले लीजिए, कोई भी राह ले लीजिए, अगर उस सिलसिले का हमारे पास इल्म नहीं है, हमारा वो मामला शरीयत के मुताबिक नहीं होगा। जैसे मैंने कहा, कोई आदमी शेयर बाजार में काम करता है, अगर इसके मोटे मोटे मसाइल से वाकिफ नहीं, खूब कमा रहा है, मुतमईन है, मैं तो लखों करोड़पति बन गया, मामला सही नहीं होगा। ताजिर तिजारत करता है लेकिन मोटे मोटे मसाइल से वाकिफ नहीं है, जायज़ नाजायज़ की तमीज़ नहीं है, हलाल हराम की तमीज़ नहीं, लाख नहीं करोड़पति बन जाएगा, लेकिन मेरे भाई दीन के एतबार से पीछे जाएगा, वो बजाय हलाल के हराम को जमा करेगा। हज़रत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु का तो ये दस्तूर था कि मदीना की मार्केट में वही आदमी दुकान लगा सकता था जो तिजारत के मोटे मोटे मसाइल से वाकिफ हो, जो मसाइल से वाकिफ नहीं उसको दुकान लगाने की इजाज़त नहीं दी। तीसरी चीज़ जिसकी वजह से हम मुसलमान दीन से दूर हो रहे हैं, जब हमारे पास इल्म नहीं, जहालत ही जहालत है, इल्म को सीखने का जज्बा नहीं है। तीसरी चीज़ है अहले इल्म की कदर नहीं है, और ये कदर इसीलिए नहीं, इल्म की कदर नहीं है, इल्म को सीखने का शौक नहीं है, अहले इल्म की कदर नहीं है। मेरे भाई मैं आपसे कहता हूँ, आप मेरे भाई हैं, मुसलमान भाई हैं, अगर कोई मरीज किसी डॉक्टर से अदावत रखे, दुश्मनी रखे, तो डॉक्टर का नुकसान है या मरीज का नुकसान है? डॉक्टर का कोई नुकसान नहीं, ये नुकसान मरीज का है। अल्लाह के वास्ते कभी भी किसी आलिम दीन के सिलसिले में हमारे दिल में कुदूरत नहीं होनी चाहिए, हमारे दिल में उनके लिए अदब होना चाहिए, एहतराम होना चाहिए, इसलिए कि दीन हमें इनसे मिलेगा, हमारी आखिरत इनसे बनेगी, अल्लाह की तरफ पहुंचने का रास्ता इनसे मिलेगा। हम अपनी जहालत की वजह से अगर इनकी नाकदरी करें, इनके खिलाफ ज़ुबान दराज़ी करें,
इनके खिलाफ नाशाइस्ता अल्फाज कहे, याद रखना अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, आदमी एक दिन ईमान से मुंह हाथ धो बैठेगा। बहुत डरने की चीज़ है, बहुत डरने की चीज़ है। आदमी जो चाहता है जुबान से बोलता है, आदमी जो चाहता है बकवास करता है। आज अहले इल्म के मुतालिक कहेगा, कल इल्म के मुतालिक कहेगा, परसों दीन के मुतालिक कहेगा, बहुत गलत चीज़ है। लिहाजा मैं फिर अर्ज करूंगा, अगर इस दौर में हमें अपने ईमान की हिफाजत करना है तरतीबवार, सबसे पहले अपनी जहालत को छोड़े और जिस लाइन का इल्म हमें जरूरी है उस इल्म को हासिल करें, और ये मैं समझे कि मैं सब कुछ जानता हूं, ये समझे मैं कुछ नहीं जानता और वाकईतन कुछ नहीं जानता। और दूसरी चीज है, जिस लाइन के इल्म की जरूरत है उस इल्म को हासिल करने की फिक्र करें। जहालत पर मुतमईन होना बहुत बुरी बात है, जिस इल्म की जरूरत है इस इल्म को हासिल करें। और मेरे भाई, मरीज का डॉक्टर से दुश्मनी करना डॉक्टर का नुकसान नहीं, हमारी बॉडी का नुकसान है। अहले इल्म से अदावत और दुश्मनी, अहले इल्म की तौहीन, अहले इल्म की बेअदबी, अहले इल्म की हयारत हमारा ईमान का नुकसान है, उनका नुकसान नहीं। इस बात को आप खूब अच्छी तरह से, आप मेरे भाई, आप मेरे दुश्मन नहीं, मैं खुलकर बात कहूँगा, ये चीज़ बहुत बुरी है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस मुआशरे में ऐसी ज़हनियत नहीं है, बहुत कम है, लेकिन इस ज़हनियत की इब्तिदा हो चुकी है। मैं कहता हूँ सच्चे दिल से तौबा करना चाहिए, सच्चे दिल से रुजू इल्लाह करना चाहिए। मेरे भाई, इस सिलसिले में अपनी ज़ुबान को बचाए, इस सिलसिले में अपने किरदार को बचाए, इस सिलसिले में अपने अफ़ाल को बचाए, वरना मामला बहुत ख़तरनाक है। तो बहरहाल आज का सबक ये है, हम सब ये समझे कि दीन के मामले में मसाइल के एतबार से हमारे पास बहुत कम इल्म है, हम अपने आप को नावाकिफ समझे ताकि जहालत का एहसास हो और हमें इल्म हासिल करने का शौक हो। हम आपको ये न समझे हम सब कुछ जानते हैं, इसी ने हमें दीन से दूर कर दिया है। और जब इस बात का एहसास होगा कि दीन के सिलसिले में मसाइल का इल्म हमारे पास नहीं है, तो अब हमें फिक्र होगी कि हमें इल्म हासिल करना है। ये फिक्र न होने की वजह से और हम दीन से दूर हो रहे हैं। देखो मेरे भाई, अगर मसाइल का इल्म हमारे पास नहीं है, किसी अकायद में गड़बड़ी है इल्म न होने की वजह से, हजारों लाखों इबादतें कर दे, मगफिरत नहीं हो सकती। अल्लाह अकीदे के सिलसिले में दर्रा बराबर कमी को बर्दाश्त नहीं कर दे। और अगर हमारे पास इल्म नहीं है, तो इल्म न होने के नतीजे में बेशुमार इबादतें करे, वो इबादत सही नहीं हो तो फिर अल्लाह की रजा कैसे हासिल होगी। हक ताला शानू ने जो बातें कहलवाई दिए, दो बात। और तीसरी बात, अहले इल्म का अदब एहतराम। जो अवामुन्नास अहले इल्म का अदब एहतराम कर दिए, हक ताला शानू उसकी नस्लों में उलमाए रब्बानीन पैदा फरमाते हैं, और जो अहले इल्म की नाकदरी करती हैं उनके ख़ानदान से इल्म उठा लिया जाता है, उनकी नस्लों से इल्म उठा लिया जाता है। अल्लाह ताला शानू हमें सही समझ नसीब फरमाए, सही फहम नसीब फरमाए, ठंडे दिल से हमें अपने आखिरत को बनाने की फ़िक्र नसीब फरमाए। इस बात को तय कर ले कि इस दुनिया में हम हमेशा रहने के लिए नहीं आए, इस दुनिया में दुनिया की ऐशो इशरत के लिए नहीं आए, इस दुनिया में दुनिया की दौलत कमा कर अल्लाह की नाफरमानी के लिए नहीं आए। अल्लाह ने अपने सारे बंदों को इस दुनिया में अपनी आखिरत को बनाने के लिए भेजा है। लिहाजा अल्लाह की शरीयत के मुताबिक, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और तरीक़े के मुताबिक इस दुनिया में हमें अमल करना, ये हमारा काम है। और ये अमल कब होगा? ये अमल जब सही हमारा अकीदा होगा, सही हमारा इल्म होगा, अहले इल्म की कदर आनी होगी, हम इस सिलसिले में आगे बढ़ सकेंगे। अल्लाह ताला ने जो बातें कहलवाई, अल्लाह ताला मुझे और हमारे सारे भाइयों को और अल्लाह ताला इस स्पीकर के ज़रिए जहाँ तक ये आवाज़ पहुँचाए, अल्लाह ताला सबको अमल की तौफीक अता फरमाए, हिदायत अता फरमाए, गुमराही से हमारी हिफाजत फरमाए। आमीन वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।